नमस्कार दोस्तों, हम आ गए हैं एक और शानदार कहानी लेकर। कहानी का नाम है समझदार कबूतर और गधा। एक समय की बात है, पहाड़ों में एक छोटे से गांव में एक समझदार कबूतर रहता था। उसका नाम पिंटू था। वह एक चतुर पक्षी था। वो दयालु भी था और दूसरे पक्षियों की मदद भी करता था। वहीं दूसरी ओर एक आलसी गधा रहता था, जिसे अपना खाली समय आराम करते हुए बिताना पसंद था। गधे का नाम सुरुन था और उसे गांव के बच्चे अक्सर चिढ़ाते थे। बच्चों को उसके आलस्य और उसकी दिन भर खाना खाने की आदत पसंद नहीं थी। एक दिन जब पिंटू हवा में उड़ रहा था, उसने देखा कि गांव के ऊपर एक बड़ी आंधी चल रही है। गरज इतनी भयंकर थी कि ऐसा लगा कि आसमान फटने वाला है। बिजली चमक रही थी और हवा का झोंका इतना शक्तिशाली था कि कई घरों की छतें टूट गई। सुरुन बिना घबराहट के इसे देख रहा था, पर यह समझ नहीं रहा था कि खतरा आने वाला है। गांव वाले भी डरने लगे और मदद के लिए इकट्ठा हो गए। पिंटू जल्दी से एक योजना बनाने लगा। उसने गांव के लोगों को इकट्ठा करके बताया कि आंधी खतरनाक रूप से बढ़ रही है और उन्हें तत्काल गुफा में शरण लेनी चाहिए। गांव के सब घर कच्चे थे, इसलिए लोगों ने उसकी बात को माना और तुरंत गुफा में शरण ली। गधा हैरान था कि पिंटू, एक छोटा सा कबूतर, इस तरह की स्थिति को समझ सकता है और गांव की मदद कर सकता है। गधे को कबूतर की चतुराई पर गर्व हुआ, साथ ही खुद पर निराशा भी हुई कि काश वह भी बुद्धि से काम लेता और लोगों की मदद करता। आंधी कई घंटों तक चलती रही और पिंटू, सुरुन और ग्रामवासी पूरे समय चट्टान के नीचे रहे, सुरक्षित महसूस कर रहे थे। जब तूफान खत्म हुआ और आकाश साफ हो गया, तब सभी धन्यवाद देने के लिए इकट्ठा हुए। पिंटू की तेज बुद्धि और सक्रियता के कारण कोई भी चोटिल नहीं हुआ था। सुरुन ने भी सबक लिया कि वह भी आज से खुद को बदलेगा। उस दिन से गांव के बच्चों ने सुरुन को चिढ़ाना बंद कर दिया और अब वे पिंटू की चतुरता और दूरदर्शिता की सराहना करते थे। सुरुन अपने आप में बदल गया था, अधिक सतर्क हो गया था और अब वह कठिन समय के लिए हमेशा तैयार रहता था। लोगों की भलाई ही अब उसकी दिनचर्या थी। इस कहानी की नैतिकता यह है कि हर किसी में समझने और सीखने की क्षमता होती है। इसलिए हमें सबका सम्मान करना चाहिए और उनसे सीखते रहना चाहिए जो सबका भला करते हैं। इसलिए दोस्तों, जब भी मौका मिले आप भी दूसरे का भला करते रहे और जुड़े रहे हमारे साथ। अच्छा, बाय बाय।